हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल गुरुजी फॉर टेक में। तो आज हम पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं जो कि 25,000 रुपये की प्राइस के अराउंड होगा और उस प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस जो है वो आपको देगा, जिसमें ग्राफिक कार्ड, रैम और जो सब कुछ ऑलमोस्ट इंक्लूड होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि इसी तरह के ट्रिक्स और ट्यूटोरियल के जो नोटिफिकेशंस है वो आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें मेन कंपोनेंट्स की तो बात आती है सबसे पहले सबसे इम्पोर्टेंट कंपोनेंट जो है मदरबोर्ड। तो बात करें अगर मदरबोर्ड की तो यहाँ पर मैंने जो मदरबोर्ड यूज़ किया गया है वो है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला GA-A32M मदरबोर्ड। अब अगर हम बात करें इसमें स्पेक्स की तो इसमें जो है वो आपको 2 डिम स्लॉट्स मिलते हैं, जो कि जहाँ पर आप 2 रैम स्टिक्स लगा सकते हैं, जिसकी मदद से आप ऑलमोस्ट 32 GB तक की रैम जो है इस पर इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद में बात करें इसमें आपको 4 SATA 3 पोर्ट्स मिलते हैं, जिससे आप SATA पावर कनेक्टर के थ्रू जो है वो SSD और जो HDD ड्राइव्स वो लगा सकते हैं। उसके बाद में बात करें तो इसमें आपको एक NVMe M.2 जो है वो स्लॉट मिलता है, जो कि एक काफ़ी अच्छा स्लॉट है और जो SSDs होती है उससे काफ़ी ज़्यादा अपग्रेडेशन होता है। हालांकि इस बिल्ड में हम NVMe इंक्लूड नहीं करेंगे, लेकिन अगर आप फ्यूचर अपग्रेड करना चाहें तो इसमें काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं। उसके बाद में बात करें तो इसमें आपको एक PCI Express स्लॉट मिलता है, जिसमें आप एक बड़ा ग्राफिक कार्ड भी लगा सकते हैं। इसके अलावा बात करें तो इसमें 2 और एक्सपेंशन स्लॉट्स भी मिलते हैं, जिसमें अगर आप एड ऑन्स कार्ड लगाते हैं जैसे कि ग्राफिक कार्ड या फिर साउंड जो है वाईफाई कार्ड या USB कार्ड, जो भी आप लगाना चाहें वो लगा सकते हैं। उसके बाद में बात करें तो इसमें जो है वो आपको ड्यूल बायोस दिया गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक ये यहाँ पर है और एक ये यहाँ पर। एनली ड्यूल बायोस तब काम आता है जब हमारा जो एक बायोस है वो किसी कारण से करप्ट हो जाता है, जैसे कि हम बायोस अपडेट कर रहे हैं और बीच में हमारे जो पावर कनेक्शन है वो कट हो जाता है, तो वो बायोस एक्चुअली करप्ट हो जाता है। तो अगर हमारे पास ड्यूल बायोस है तो हम दूसरे बायोस से कंप्यूटर को स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद में अगर हम बात करें इसमें कुछ और फीचर्स की तो यहाँ पर आपको जो है वो साइड में देखेंगे कि यहाँ पर USB 3 पैनल है, यहाँ पर आपको फ्रंट पैनल क्लियर मोड्स USB 2.0 TPM के SPI DFI ऑडियो के और इसके अलावा यहाँ पर जो है वो आपको सिस्टम फैन के भी जो हेडर्स जो है वो दिए गए हैं। इसके बाद में अगर हम बात करें इसमें जो मेनली IO शील्ड है उसकी, तो इसमें आपको एक ये माउस के लिए और इसके अलावा 2 USB 2.0 पोर्ट और 2 USB 3.0 पोर्ट और इसके यहाँ पर फिर वापस 2 USB 2.0 पोर्ट दिया गया है तथा यहाँ पर आपको एक VGA कनेक्शन जो इसमें दिया गया है। इसके अलावा अगर आप HDMI पोर्ट यूज़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ से HDMI पोर्ट यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा एक ईथरनेट का पोर्ट भी दिया गया है, जो कि ये काफ़ी अच्छी बात है। तो स्पेक्स के हिसाब से ये एक अच्छा मदरबोर्ड हो सकता है जो कि प्राइस रेंज में आता है। उसके बाद में जो अगला इसमें इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है वो है यहाँ पर CPU। तो अगर हम बात करें CPU की तो हमने यहाँ पर Ryzen 5 का 1600 GPU यूज़ किया गया है, जो कि 6 कोर और 12 थ्रेड्स के साथ एक बेस्ट CPU है, जिसमें जो बेस्ट क्लॉक है वो 3.2 GHz की और जो बूस्ट क्लॉक है वो 3.6 GHz तक जा सकती है। इसमें जो कैश मेमोरी L3 है वो 19 MB की है और जो L2 है वो ऑलमोस्ट 2 MB की है। और इसमें जो TDP है इसका जो 65 वोट है और इसके साथ जो स्टॉक कूलर आता है वो इस TDP के लिए एकदम ये कह सकते हैं कि परफेक्ट है। तो इसलिए हमने इस बिल्ड में कोई भी कूलर इंक्लूड नहीं किया है। इसके बाद में अगर हम बात करें इसमें अदर कंपोनेंट्स की, इसमें जो नेक्स्ट कंपोनेंट आता है वो आता है इसमें रैम। तो हमने यहाँ पर 3000 मेगाहर्ट्ज़ की 16 GB की वेंजेंस रैम ली है, जो कि एक अपने आप में अच्छी रैम है और कॉर्सर की तरफ से आती है। अगर आप चाहें तो कोई और ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हैं, पर आई थिंक ये बेस्ट है अभी तक इस प्राइस रेंज में। इसके बाद में बात करें अगर हम अगले कंपोनेंट की, तो क्योंकि हमने पिछले वाले बिल्ड में तो ग्राफिक कार्ड यूज़ नहीं किया था, लेकिन हम इस बिल्ड में ग्राफिक कार्ड यूज़ करने वाले हैं,
तो यहाँ पर हमने गीगाबाइट की तरफ से आने वाला G4 T710 ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है, जो कि हम ये कह सकते हैं कि 2 GB का एक ग्राफिक कार्ड है। और अगर हम बात करें इसमें कुछ स्पेक्स की, तो ये 2 GB की रैम के साथ 2 GB की इसकी कैपेसिटी है, जिसमें DDR5 रैम है और इसकी में जो स्पीड है वो 954 मेगाहर्ट्ज़ है और जो क्लॉक है वो 5010 है। और बात करेंगे इसमें कनेक्शंस की, तो इसमें एक HDMI और एक VGA कार्ड दिया जाता है। अब यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है कि आप, हो सकता है कि आपको सिर्फ गेमिंग करनी हो तो आप जो है वो ग्राफिक कार्ड पर रुपये ज़्यादा लगा सकते हैं, और जो हमने प्रोसेसर पर ज़्यादा रुपये लगाए हैं उसकी जगह आप ग्राफिक कार्ड ज़्यादा मजबूत ले सकते हैं। यानी कि अगर आप 2 GB की चाहें तो 4 GB का ग्राफिक कार्ड ले सकते हैं। और जो प्रोसेसर है वो, जैसा कि हमने पिछले वाले बिल्ड में यूज़ किया था, वही प्रोसेसर जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको चाहिए कि सब कुछ अच्छा हो तो आप ये चूज़ कर सकते हैं, यानी लेकिन अगर आप सिर्फ गेमिंग के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो आप 4 GB का ग्राफिक कार्ड ले सकते हैं, जो कि ऑलमोस्ट सेम बजट में ही आपको आ जाएगा। और इसके अलावा, इस ग्राफिक कार्ड के अलावा एक ASUS की तरफ से भी एक ग्राफिक कार्ड आता है, जो इससे हल्का सा महंगा है, लेकिन वो ऑलमोस्ट सेम सही है, लेकिन उसकी जो क्लॉक है वो थोड़ी इससे 2 मेगाहर्ट्ज़ जो है वो ज़्यादा है। वो आपको ऑलमोस्ट 3200 रुपीज़ में जो है वो डिलीवरी होगी। उसके बाद में जो अगला कंपोनेंट आता है वो आता है इसमें SSD। ऑफ कोर्स अगर हम 2020 में एक PC बिल्ड बना रहे हैं तो SSD तो मस्ट है। तो हमने यहाँ पर डेटा की तरफ से आने वाली 500 GB की SSD यूज़ की है। अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा हो तो आप NVMe के साथ जा सकते हैं, बाकी ये SSD भी काफ़ी है, क्योंकि NVMe और इस SSD में परफॉर्मेंस का कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं रहता जिसमें। और तो ये एक काफ़ी अच्छी SSD हो सकती है, जिसमें आप जो है अपना जो विंडोज़ है वो इंस्टॉल कर सकते हैं। और अगर आपको विंडोज इंस्टॉल नहीं करना आता है तो उसका भी लिंक ट्यूटोरियल जो है मैंने बनाया हुआ है, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो आप इसमें विंडोज़ और आपके जो मेन प्रोग्राम है, जैसे कि अगर आप फोटोशॉप, स्नैपसीड या इलस्ट्रेटर जैसे प्रोग्राम जो रन करते हैं तो ये एक अच्छा ऑप्शन आपके हो सकता है। और आप जो इन प्रोग्राम्स को अगर आप SSD में इंस्टॉल करेंगे तो उनका जो लॉन्च टाइम है वो काफ़ी अच्छा होगा। इसके साथ हमने स्टोरेज के लिए सीगेट की तरफ से आने वाली सीगेट मोमेंट की जो है वो 500 GB की हार्ड ड्राइव यूज़ की, जिसे आप स्टोरेज के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें ये जो SSD है ये 3D NAND बेस्ड SSD है, जो कि नॉर्मल प्लेनर SSD से थोड़ी बेटर होती है। और इसकी हार्ड ड्राइव जो 500 GB जैसा कि मैंने बताया। इसके बाद में जो इम्पोर्टेंट अगला कंपोनेंट आता है वो आता है पावर सप्लाई, जो कि आई थिंक सबसे इम्पोर्टेंट होगा और सबसे ज़्यादा ज़रूरी भी होगा, क्योंकि इन सबको पावर देने के लिए पावर सप्लाई चाहिए। तो हमने यहाँ पर यूज़ किया है इंटेक की तरफ से आने वाला V450। आप चाहें तो पोर्सेल के साथ भी ले सकते हैं, लेकिन वो इससे थोड़ा सा महंगा होगा, जो अराउंड 2500 रुपीज़ के आसपास होगा, तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो 450 वोल्ट की पावर सप्लाई है, जो कि इस बिल्ड के लिए काफ़ी होगी। फ्यूचर अपग्रेडेशन के लिए भी, लाइक अगर आप और जो कार्ड वगैरह लगाते हैं तो उसके लिए भी काफ़ी इनफ होगी, जैसे कि वाईफाई कार्ड या साउंड कार्ड के लिए। उसके बाद में जो सबसे लास्ट कंपोनेंट आता है वो आता है केस, जो कि आई थिंक इन सभी को रखने के लिए हमें ज़रूरी होगा। तो हमने यहाँ पर जो यूज़ किया है वो है एंट का एस्पोर्ट आइस 2000 TG। तो बात करें अगर इसमें, तो ये लो बजट केस होते हुए भी इसमें कई सारे फीचर्स हैं वो जो हाई एंड जो केसेस होते हैं उनमें भी नहीं होते, क्योंकि इसमें आपको फ्रंट में मैश भी मिल रहा है और RGB भी मिल रहा है, दोनों ही मिल रहे हैं। अगर हम बात करें इसमें इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस की, तो यहाँ पर आपको जो है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 2 USB 2.0, एक USB 3.0, एक SD कार्ड रीडर और एक जो है वो आपको TF कार्ड रीडर मिलता है। वहीं एक माइक और एक हेडफोन जैक भी यहाँ पर मिल जाता है। इसके अलावा आपको यहाँ पर जो है वो देख सकते हैं कि ये वाला जो बटन है वो RGB कंट्रोल के लिए मिलता है। और जो 7 जो है वो इसमें एक्सपेंशन स्लॉट्स है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अगर आप चाहेंगे तो आप इसमें 240 या 280 mm तक के रेडिएटर है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा इसमें जो है वो रीसेट बटन भी आपको इसमें दिया गया है। तो बस दोस्तों ये है इस बिल्ड के कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स, और इन सभी के लिंक्स जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। और इसके अलावा अगर उसके कुछ अल्टरनेटिव्स हैं तो उनके भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए। जैसा कि मैंने बताया कि आप अगर चाहें तो, जैसे कि आप गेमिंग करना चाहते हैं तो आप एक 2 GB ग्राफिक कार्ड की जगह 4 GB ग्राफिक कार्ड ले सकते हैं। और जो
आपका प्रोसेसर है वो आप थोड़ा हल्का भी चूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको चाहिए कि आपको रैम ज़्यादा चाहिए तो आप ग्राफिक कार्ड की जगह रैम भी ले सकते हैं। तो इस तरह के जो है वो आप इंटरचेंज कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड आपका कोई भी डाउट हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अगर आप खरीद रहे हैं और पीसी बिल्ड कर रहे हैं और अगर आप पार्ट्स ले रहे हैं तो जो नीचे दिए गए लिंक्स जो है वो फॉलो करें, जिससे हमारी थोड़ी हेल्प हो सकती है, लेकिन आपको तो प्राइस जो है वो उतना ही लगेगा। तो बस दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि जैसे ही मैं वीडियो जो है अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर आपने 20,000 पीसी बिल्ड देखना तो उसका भी जो है वो लिंक नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो धन्यवाद दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।